नमस्कार दोस्तों। हमारे पास एक सीलिंग फैन आया है। तो कस्टमर बोल रहा था कि झटके मार मार के चल रहा है और आवाज़ भी काफ़ी दिन से कर रहा है। तो जैसे ही मैंने इसको खोला तो आप देखो, ये बेरिंग कप है वो ये अलग हो रखा है बॉडी से। अब ये देखो, इसमें इसमें हुआ क्या है, ये देखो, ये जो वेल्डिंग होती है वो ही छूट रखी है इसमें। धीरे धीरे जहाँ जहाँ पे वेल्डिंग हो रखी है वहाँ पे इसने धीरे धीरे छोड़ दिया। तो जैसे ही इसका ग्रीस था वो गर्म हो गए और जो होल हो रखे थे वेल्डिंग के, उनसे ये धीरे धीरे यहाँ से ही ग्रीस निकला है, गर्म हो गई। ये झटके देता रहा, चलता रहा। लेकिन आज लेके आया कस्टमर, तो जैसे ही मैंने इसको खोला ये तो बेरिंग का भी अलग निकला। क्या किया जाए इसका, क्या सोल्यूशन हो सकता है? अगर हम इसको वेल्ड करवाते हैं तो वेल्ड करवाने का मतलब है एग्जैक्ट पॉइंट। जब तक एग्जैक्ट पॉइंट पे ये वेल्ड नहीं होगा तब तक रूटर और आर्मेचर चलेंगे नहीं। ये बार बार आवाज़ करता रहेगा। हो सकता है जामिंग की प्रॉब्लम भी आ जाए इसमें। दूसरा, वेल्डिंग, जब हम यहाँ वेल्डिंग करवाएंगे इस कप को यहाँ से निकाल के यहाँ वेल्ड करवाएंगे तो यहाँ पे वेल्डिंग से इसका पेंट चला जाएगा और सीलिंग में नीचे की साइड वो क्वालिटी नहीं रहेगी, क्योंकि वेल्डिंग के निशान ऐसे ही दिखाई देंगे। वेल्ड तो हम इधर करवाएंगे लेकिन वो जलाएगी तो इधर इसके निशान आ जाएंगे और वो क्वालिटी भी इसकी नहीं रहेगी। तो पिछली बार भी आया था कैसा, वो मेरे पास अभी तक रखा हुआ है। इसका ये बैक कवर मिल नहीं रहा मुझे। अगर किसी मिस्त्री के भाई के पास अगर ऐसे बैक कवर हो मेरे आसपास तो मुझे ज़रूर सूचना दे भाई। अब इसमें भी सेम कंडीशन थी। इसमें भी वो बेरिंग जो कप है वो निकला हुआ है, सेम ये है। तो ऐसे सीलिंग फैन का क्या किया जाए? कंपनियां भी यही चाहती हैं कि यूज एंड थ्रो यही बनाए जाए। अब आप देख सकते हैं ये 2023 का मैन्युफैक्चरर है और आज इसकी ये हालत है। तो ये सब हो रखा है, क्या किया जाए ऐसे सीलिंग फैन का? अगर किसी मिस्त्री भाई के पास इसका कोई समाधान हो तो हमें भी बताएं, कोई सोल्यूशन निकाल के दें कि इनका क्या किया जाए। थैंक यू दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, फॉलो करें